अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सफ़ी अबान और आप लोग देख रहे हैं पाकिस्तान विक्स। जी, आज हमारे साथ मौजूद हैं डीएसपी ट्रैफिक पुलिस जेलम खुर्रम शहजाद साहब। आइए इनके साथ बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, सर। वालेकुम सलाम जनाब। सर क्या हाल है, कैसी है अल्लाह का बड़ा सेहत? करम है सर, सब अच्छा खैरियत। सर, मुझे ये बात बताइएगा कि ये जो अभी आप ई चलान स्टार्ट हुए हैं, यानी कि कैमरा चलान स्टार्ट हुए हैं, चलान तो पहले भी हो रहे थे, मगर इनके साथ अभी हमारी जो जेलम की अवाम है उसके ऊपर क्या फ़र्क पड़ा है और क्या असर पड़ा है इस चीज़ का? ये तो सर अवाम ही बता सकती है कि क्या फ़र्क पड़ा है, लेकिन मेन मकसद चलान का है कि जो वायलेशंस हो रही हैं रोड्स पे, उनको कंट्रोल किया जाए। और हमारा वार्डन सिस्टम जो हमारे स्टाफ खड़ा है, वो भी चेक कर रहा है, और सेफ सिटी थ्रू कैमरा भी लोगों के चलान हो रहे हैं। मेन मकसद चलानिंग करना नहीं है, मेन मकसद है कि वायलेशन को खत्म किया जाए। वायलेशन फिर ऐसे ही खत्म होगी जैसे गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाई है। सेफ सिटी कैमरे हमारे जो पॉइंटों पर लगे हुए हैं, 4-5 पॉइंट जिलों के अभी चेक हो रहे हैं, जिनमें चलान भी अभी आवाम को पहुंचना शुरू हो गए। सर मुझे ये बता सकते हैं कि अभी इस टाइम जो हमारे जो पॉइंट्स आप बता रहे हैं कि एक्टिव हुए हुए हैं, वो कौन-कौन से हैं? सर मैंने एक बिलाल टोल एटालियां वाला चौक है कोई, एक दूसरा जीटी रोड पे एक कैमरा लगा हुआ है चक अक्का के पास, और तीसरा जो कैंट चौक में कोई कैमरा लगा हुआ है जो वायलेशन है उस पर जो चलान कर एक मंगला रोड पे। सर मुझे ये बताइए, अभी आप जल्द की आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे और उनको जो इस टाइम पे ये जो हमारी लड़कियां इस टाइम स्कूटी चला रही हैं मगर वो हेलमेट का यूज़ नहीं कर रही, और जो हमारे कम उम्र के बच्चे हैं, उनको आप क्या उनके वालिदैन को पैगाम देना चाहेंगे? बिल्कुल, जो लेडीज हमारी स्कूटी चला रही हैं, हमारा कायदा हेल्पिंग स्क्वाड है जिसमें लेडीज हमारा स्टाफ तैनात है, वो उनको गायब गाय रोक के इस बारे में ब्रीफिंग करते हैं। हेलमेट के बारे में खसूसन के हेलमेट का भी इस्तेमाल करें, हेलमेट है तो सेफ साइड है। यही मैसेज लेडीज़ के लिए खसूसन देंगे कि स्कूटी माशाल्लाह बड़ी अच्छी है, आपके लिए सेफ साइड है, आप ड्राइव बेहतरीन कर रही हैं, तो जेलों में माशाल्लाह अच्छा है कि इमेज बन रहा है। तो मेन मैसेज लेडीज़ के लिए यही है कि हेलमेट का इस्तेमाल करें, इसमें आपकी सेफ्टी है। और दूसरा जो क्वेश्चन आपने किया बच्चों के हवाले से, वो फिर वालिदैन के लिए एक मैसेज है कि हमारा स्टाफ तो लगा हुआ है रोड पे, उनको चेक कर रहे हैं, हम गायब गाय चलान भी करते हैं, लेकिन जब वालिदैन की तरफ से रोक टोक होगी तो इसमें इंशाल्लाह मज़ीद बेहतरी आएगी। सर बहुत शुक्रिया आपके वक़्त देने का, आपने हमें अपना कीमती वक़्त में से थोड़ा-सा वक़्त दिया, और मज़ीद आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके दोबारा हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।